सत तो श्रीकाल जी राजा जनक भाग दूचा साखी लैके आप जी की सेवा में फिर हाजिर हो भाग पहला आपते हाँ कि राजा जनक ने अष्टावकर जी ने गुरु धारण कियाखी आप जानकारी पता करा कि राजा जनक ने सुखदेव मुनि ने गुरु धारण किया तो आज शुरू कर दें साखी ਕੁਦੇਵ ਪੁਨੀ ਜਨਮ ਤੋਂ ਹੀ ਤਪ ਕਰਨ ਬੈਠ ਕੇ ਸੀ ਕਈ ਸਾਲ ਲੰਘ ਗਏ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 12 ਸਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਂ ਦੇ ਗਰਭ ਵਿੱਚ ਸਮਾਧੀ ਲਗਾਈ ਤੇ 24 ਸਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਇਹ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਅਭਿਤੀ ਕਰਦੇ ਸਮਾਧੀ ਲਗਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਮਾਇਆ ਦੇਨ ਅਤੇ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਹਰ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ कई साल लंघ गए इन्होंने भक्ति करते हुए जटाव विरद दियाद जटाव पंछियों ने आलने बना ले जोड़ा पंचियों का पक्का ही रहा जटाओ में एक दिन एक पंछी दूजे पंची कहन लगा मित्र आप बनाया है ते बड़े सुख न भी रही हाँ पर रिखी तो निगुरा है निगुरे के नेे रहना नरकू जायरियां है आप क्यों ना इतों च उड़ चलीए कि होर जाके रहन बसेरा करिए सलाह करके पंछी उतो उड गए तो मुड़ के वापस ना आए उन्हों दू सुखदेव मुनि ने सुन लिया समाधि खोली उस वेले उठे तो घर न चले गए घर जाके अपने पिता ब्यास नगे जो भी सारा कुछ सुनया पंछियों की गलिया मैनू हूँ गुरु की लड़ है दसो मैं हूँ कहू गुरु धारण कर सकता हाँ उन्होंने पिता ब्यास से उत्तर दिता हे पुत्र जीवन गुरु धारण करना बहुत जरूरी है गुरु की सचमुच गति नहीं होंगी तो इस वे धर्मी राजे जनक को बिना कोई ऐसा महापुरुष नहीं जो आपका गुरु बन सके उस दे कोल चलिया जा ऋषि भी है तो राजा भी पिता जी का हुक्म मान के सुखदेव राजे जनक नगर पहुंच गया ये ए समान सी जो ते तुम्बी अन्य ड्योड़े सिंह पौड़ी पौर ड्योड़ी रख दी दे दे आप दरबार के अंदर चला गया जाके की देखता है राजा जनक ने एक पैर का कड़ाए रखा हो गरम दूसरे पैर इस घुट रही हैं झाकी देख के माया के असर तो वह सुखदेव सोच लग गया कि यह मेरा गुरु किए बन सकता है इता आप माया फसया होया है पर अजे सोच ही रहा है कि बारह दूत में आके राजे जनक ने आख्या कि पूरे राजा महाराज सारे शहर अग लग गई है तो अग बहुत भयानक है कि करिए ज राजे जनक ने अगो उत्तर दिता कुछ नहीं करना परमात्मा की जो इच्छा है उ है शायद वो चंगा ही कर रहे हो जो पहला दूध चलया गया तो दूचा आया उसने आके सुनया दिता महाराज सब कुछ सड़ गया है हाथी घोड़े तक भी नहीं रहे अग सिंह पोर्ट की ब्योड़ी तक पहुँच गई है राजा जनक ने फिर लापरवाही किया बिल्कुल ही चिंता ना करो जो कुछ हो रहा है उस अकाल पुरख की रजा न हो रहा है सुखदेव राजे का सिद्धत देख के हैरान होया पर जो, जो सुन कि अग तो सिंह पोर्ट की ब्योड़ी तक पहुँच चुकी है तो उतोद की नस तुरै कह कि जो नसन लिये मुड़िया है राजे जनक ने उसनों आवाज मारी जनक बोले रिखी जी कोपीन से तूबी न इन्ना प्यार बारह साल माँ के गर्भ में चौबी साल समाधि ला के तपस्या कर भीड़ा मोह नहीं मरिया हजे माया ची उदासी नहीं सीखी वाहओ रिखी जा बोल जा तेरे वर्गे नेला नहीं बना सकता सुखदेव ऋषि सुखदेव मुनि उत वापस आ गए आके पिता ने सारी गल दसी पिता ने कहा पुत्र जनक राजे ने तेरी परीक्षा ली थी तू उस पूरा नहीं उतरिया कोई आदमी लगी सी और सारा कुछ तेरे वास्ते ही सी जा मुड़ जा उसको चले जा उस तो बिना कोई सच्चा गुरु नहीं इस वे हूँ किमें जावा सुखदेव मुनि ने आख्या पिता जी ने कहा कि मैं तेन ढंग मैं दसदा हाँ वो एक कि जनक राजा जनक चो साधुओं भोजन सुखाते रहते हैं तो जो जूठे पटतल होंगे वो आप चरौे बिचों की अपने दरबार के पिछले पास सुटे हैं तो उस चरौखे के हेत जाके के खलो जाना तेरे उत्ते जूठ दिखेगी डिगेगी कोई परवाह ना करी ते उतो जो मिलेगा उत नहीं खा लिया करी आखिर तेनों आप बुलाएंगे बस जब तो बुलाएंगे तो तदों तेनाहाल कर देंगे जो हौसला छट गया तो मुड़ तेन समा हाथ नहीं आना बाप अपने पिता जी की आज्ञा का पालन मुड़ के किया जनक नगरी जा राज महल राजमहल पिछले पासे जा खलोता जनक राजा जनक हर रोज जूठे पत्तल उथे सुटे चरौखे सारे सुखदेव के दे, सिर उत्ते जाके डिगते गुरु साहब ने फरमाया कांडा महला चौथा जात न जात देख मत परमो, सुख जनक पगी लग त्यावे गो जूठन जूठ मनुआ तिल न डुलावे गो इस तरह जूठ सिलते डिगी बारह साल लंघ गए देखो एक दो साल नहीं बारह साल लंघ गए उस तरह अपने पिता का हुक्म मान के उलोते रहे રાધી જનક ની તરફ આ ગયા 12 સાલા બાદ જ કે તરસાયા ઉસે સુખદેવ નો ਆਪਣੇ કોલ સત્યા તે એક ઓર પરીક્ષા કરી ઓ પરીક્ષા એ થી કે તેલ થી થાળી પર લઈ નકકો નક તે ઉસ થાળી સુખદેવ મુનિ ને ખરાવ દીધી તે શહેર وچ કહી દીતા سارے દુત્તા નું કે પૂરે શહેર وچ મેલ લે રંગ તમાશા લગા દે सुखदेव मुनि ने आख्या कि तू ये थाली से ते तेल तेरे नहीं चाहिए सारे नगर की परिक्रमा करके आयादेव प्रो कि थाली चो तो एक बूंद भी तेल नहीं गिरना चाहता तो उस तरह थाली सारे कर के सारी परिक्रमा करके वापस आया तो ध्यान तेल में ही रहा आके जो दादे जनक ने पूछा कि हाँ बस बार किन्ने रंग तमाशे लगे सन कहें तो मैं कि देखना मैं तेल दुल्लन का ही डर दाग थगा तो ता उस टाइम जनक खुश हो गए तो उन्होंने भी सारी गल समझ आ गई कि राजा किए माया उदास रेंदे तो सो भी तेल दुल्लन का ही डर दाग है सो तो जनक राजा खुश हो गया तो उस